दोस्तों देखिए यहाँ पर किसी ने उल्टी कर दी है। अभी क्या करता है ये? पोछा कपड़ा कहाँ चला गया, किसमें पोछूं? बेटा मेरे बाल से पोछो। अरे भाई कपड़ा नहीं है तो बाल ही काट दिए उसने। ये लो बाल। लो भाई बाल से सफाई हो रही है यहाँ पे। रस्सी टूट गया यार। रस्सी टूट गई। बेटो ये लो रस्सी। लो भाई ओरिजिनल रस्सी कभी नहीं टूटेगी अब। मजा आ रहा है। अरे रस्सी किधर चला गया? अब किसमें सुखाऊं कपड़ा? बेटा रस्सी। डंगनी अरे भाई ये बहुत अच्छा